अस्सलाम वालेकुम गाइस, अल्लाह के फजल करम से आज का ब्लॉग करते हैं शुरू। आज ड्यूटी से वापस आते वक्त बच्चों की फरमाइश थी कि पापा हमारे लिए समोसे लेके आना, मौसम समोसों का बना हुआ है। तो मैं आया हूँ, ये बहुत ही पुरानी दुकान हमारी लालपुर में, यहाँ से समोसे ख़रीदने आया हूँ। ये देखें, गर्मा गर्म समोसे निकल रहे हैं, ये देखें कढ़ाई में, और बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही मज़ेदार। तो अब चलते हैं घर, बच्चा पार्टी को समोसे खिलाते हैं। तो गाइस ये देखें, ये समोसे बच्चा पार्टी के लिए घर आ चुके हैं और मौसम को एंजॉय करते हुए बच्चों के आज समोसे, इंशाल्लाह हम समोसे खाएंगे। ये हमारे, जैसा कि मैंने आपको शॉप दिखाई है, ये हमारे लालपुर से, लाहौर लालपुर से सबसे बेहतरीन पुरानी दुकान है समोसे की। और इनकी सबसे जो बड़ी बात है वो है इनकी ये समोसे की मीठी चटनी। और ये देखें इनका समोसा, माशाल्लाह बहुत ही क्रिस्पी, बहुत ही मज़ेदार समोसा है इसका, माशाल्लाह। अब ये बच्चा पार्टी से खाते हैं हम। गाइस ये देखें, बच्चा पार्टी समोसा को एंजॉय करते हुए। ये मोहम्मद अदयान बेटा इधर देखो, शाबाश। ये मोहम्मद अदयान और ये मोहम्मद अलियान समोसा को एंजॉय करते हुए। बच्चा पार्टी आज इनकी फरमाइश थी, पापा आज बादल और मौसम बहुत प्यारा है और समोसे लेके आना। उनको भी ये समोसे बहुत पसंद है। जी जी, ठीक है गाइस, नमाज मगरिब का टाइम हो रहा है। इंशाल्लाह नमाज मगरिब के बाद आपसे मिलते हैं। गाइस ये हमारा माइक है, हमारा पार्सल आ चुका है। अब हम आपके सामने इसकी अनबॉक्सिंग करेंगे। ये वॉइस के हिसाब से बहुत ही फेमस है, ठीक है। अब अनबॉक्सिंग करके हम आपको दिखाते हैं कि हमारा माइक कैसा है। ये द्रास से हमने मंगवाया है, द्रास से हमने इसकी शॉपिंग की है। तो शॉपिंग के लिहाज से मैं आपको सजेस्ट करूँगा द्रास। और द्रास की जो माल की जो उनकी ऑप्शन है ना, वो सबसे बेस्ट है। ये देखें, जैसा हमने ऑर्डर किया था वैसा ही है। ये देखें सेम, ये माइक है बोया कंपनी का, बाय बाय M1। ये देखें बाय M1, ये हमारा माइक है। इसकी साउंड क्वालिटी बेस्ट है, ठीक है। जो हमारे तरह न्यू यूज़र हैं, ये उनके लिए बेहतरीन है। इसकी हम अनबॉक्सिंग करते हैं। और ये हमारा माइक आ गया, माशाल्लाह। इसमें ये इसमें इसकी गाइडलाइन बुक है जो है, ये देखें इसको यूज़ कैसे करना है। और इसकी लेदर की पैकिंग है, ये देखें। और उसके बाद माशाल्लाह माशाल्लाह, लेदर की पैकिंग है। और ये हमारा, ये इसकी वायर है, ये देखिए माशा, बहुत ही अच्छा माइक है, बहुत ही अच्छी, बहुत ही आला कंपनी है। और ये इसके साथ जो इसकी वॉइस को अग्रेसिव करता है। ये अब हम इसके साथ इसको अटैच करेंगे। जो इसकी हमारी वॉइस
ऑडियो की जो हमारी क्वालिटी है इसको बेस्ट करेगा ब्लॉग में। और ये इसकी पिन है और ये मोबाइल के लिए है, ये एम्पलीफायर के लिए। ये देखें, ये इसका ऑन ऑफ है। अब हम इसे चलाएंगे। आपने कमेंट्स में बताना है कि आपको हमारी ये अनबॉक्सिंग और ये हमारा माइक क्वालिटी के लिहाज से कैसा लगा। अगर कोई भाई यूज़ कर रहा है तो वो भी हमें शेयर करे, लाइक करे और कमेंट्स में बताएं। अब हम आपको इसको चला के बताएंगे। हेलो गाइस, तो ये हमारा माइक बेस्ट क्वालिटी माइक जो हमारा कनेक्ट हो चुका है और मैं अब आपसे ये इस माइक कनेक्ट के बाद बात कर रहा हूँ। इस माइक के ज़रिए मैं आपसे बात कर रहा हूँ और आपने बताना है कि इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। ठीक है, आप इसको बस इधर लगाते हैं और लगाने के बाद अब हम आपसे बात कर रहे हैं और इसकी क्वालिटी आपने हमें बतानी है। और जिसको इसकी क्वालिटी अच्छी लगे वो कमेंट्स ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। और इसी के साथ ही आज का ब्लॉग हम करते हैं ख़त्म। दुआ में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।